औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम हमारे बुजुर्गों और भाइयों और बहनों, अल्लाह करीम आपको सेहत और रफ़ीयत देन, अल्लाह करीम आपको कामयाब करन। आज मैं थोड़ी सी वीडियो दसनी हाँ। इस जरा वक्त दे रहा इस विच सर्दी है, बू खंघ पुरानी तो पुरानी खांसी है हर बंदे की। तो मैं थोड़ा जहा घर है ना जरा सो कि इलाज दसी छोड़ा। अगर मैं काफ़ी से दसी रही हूँ बारा लाऊन ये जरा नवा वै एक काफ़ी मिश्री नहीं होनी जी, ये वो है 2 चमचा, ये जी कसकास बराबर बराबर है 2। ये ग्राइंडर च पीसा, ये थोड़ी मैं बरीक की सी, बहुत मोटी सी तो थोड़ी बरीक की है। तो तुसां जी ना राती सेनियां जरा 1 चम्मच बड़ी चावल खाने वाली वो तुसां खाई छुड़िया करो। ये मिठी होनी है ना, ये सातरे खान जैसी पानी की जरूरत को नहीं पैने की। तो जे ना टली तो चलो गर्म पानी थोड़ा जहा बाई तो पी के नहीं है। तो पुरानी तो पुरानी खंघ भी जी है ना इसने नाल खत्म हो जासी। घर है ना इलाज है, इस वे मौसम ही है जावे, हर बंदा इस वे मजबूर है। तो अल्लाह निजात सारे की सेहत देन। अल्लाह जी गई दुआ करी ना, अल्लाह जी यार कुछ की सेहत और रफ़ीयत देन, अल्लाह जी यार कुछ की कामयाब करन, तो कोई दुख दर्द ना देन। तो मैं उन्होंने ग्राइंडर करता तो फिर रखी छोड़सा। तो तुसां भी इस तरह गल करे ग्राइंडर करीता जिस तरह मसाले वाली मशीन नहीं होनी उस विच पीता तो तुसां रखी कि नहीं है। तो फिर तुसां जरा हर रोज़ राती 3 ध्याड़े खाया है ना, तो फिर तुसां कॉमेंट च लिखी छोड़िया इंशाल्लाह इंशाल्लाह तुसां की राम आई जासी। असां पहले घर आजमाने चीज़ा की तो फिर जरा ना मैं दसनी हाँ, वैसे कदें नहीं असां दसी। असां जब तक अपने घर आजमाई तो पता लगना वे आराम है। तो मैं वीडियो भी अज यही बनानी हाँ। तो पहले बंदा अपने घर तकना ना, कोई दवाई है आपू पहले खाओ, पता है कोई दवाई है पहले आपू आजमाई तो खाओ, फिर तुम दूसरे बंदे के अगर दसो। तुम सारी फैमिली हो, असा कोई ऐसी वैसी मैं चीज़ ना तुम दसनी जरा तुम कि नुकसान पहुँचे। तो मैं जी चीज़ दसो कि तक्की सुन तो दसनी हाँ। शफात है हीला सारा कम है करने का, शफात अल्लाह ने ज़ात देने वाली है। कोई पता नहीं केड़ी चीज़ नाल अल्लाह ने ज़ात शफा दे छोड़न। अल्लाह सारे की सेहत देन। ये जरा मौसम है, ये जरा वक्त आई रहा बहुत नाजुक है। तो अल्लाह ने ज़ात गई है दुआ करने, अल्लाह जी करम तो फजल सारे पर करो साढ़ी भैन भरान। तो अल्लाह जी हर मुश्किल आसान करन, तो सेहत अल्लाह जी देन। तो हूँ ग्राइंडर करसा फिर से मैं दसी छोड़सा। तो अज वीडियो इससे नहीं हो सी जी थोड़ी मुच हुई ना ये लासा। तो चलो हूँ मैं गल करनी हाँ तुसें दसनी हाँ। तो जरूर तुस जरा ना ये कोशिश करिए ना ये बनाने नहीं। काफ़ी मिश्री अपनी शापां पर लभी जानी है। असें तो चलो पाकिस्तान नहीं सी, असां दलबार पवांदे सी, बहुत दूरों दलबार पता नहीं ये पाकिस्तान गए सन ना। तो मैं दसनी खिटियां नहीं सारियां बनियां। तो वो इस तरह तो फिर मिगी ग्राइंडर पहले मैं लंगरी च चुट्टी है तो चुट्टी तो फिर मुझे दसी है तो मैं दसनी है ना वो जिस तरह खिटियां बनती ना मैं तो पसंद लगसी कि ये इलाज है ना, ये कोई माड़ी चीज़ तो नहीं ना। इस तरह ना खिटियां बनती ये अस पाकिस्तान इन्ना आंदी सी बहुत सारी है। तो जे तो साढ़े कोल भी हो नज़दीक तो असां अपनी चाहिए बनाई भी दवाई भी चाहिए, कोई ऐसी वैसी को नहीं गल। तो जरा कोई तकसी जे कोई नज़दीक है तो बासी तो असां आपू देइए घर इंशाल्लाह कोई गल नहीं, केड़ा कोई बुरी गल है। दवाई देना सारा कम है, शफा कर अल्लाह ने ज़ात देने वाली।
ਉਹ मैं हूँ बनानी है फिर दसा ना तो पहले सो बनाई है तो फिर फ़ायदा आया तो फिर सगों मैं दसा भी हाँ। चलो पहले तो झटकी इलाज का रहने ही होने सन, दवाइयाँ शवाइयाँ घट ही होनियां सन, ये खाई ना सी ने तो सावी पत्ती ने कहवा या पीने तो या ये एप्पलों ने कहवा भी बनाया हुआ बहरहाल ये चंगी चीज़ है तुम खाओ तो ट्राई करेआ। मैं खाना जरा दसनी रहनी होनी तो अज ये लासा वीडियो ये दसा अपने भैन भरा के तो कौन अल्लाह इजाद खैर करन। सारे बीमार न जिधर जाओ सारियां की खांसी बुखार तो मैं चलो फ़ायदा हो जाने तो सूप भी बनाई तो पियो। सूप भी चंगा चूजे ना भावें वै भावें रिंगण वै भावें गोश्तै ना आलू अस तो रिंगण बनाया सी बहुत खूबसूरत सी तो उस नाल असा ना डेरा सारा बीमार होया सी बड़ा फ़ायदा हो गया सी उसने नाल। इतना औखा भी कोई सौखा वै जल्दी जल्दी बनी जाना वै अपनी होनी है चलो मट्ठा मट्ठा गैस रखी छोड़ो तो सही पक्की जाना। तो मैं हूँ अपने भैन भरा की दसा तो माड़ी इ'यै कोशिश होनी है शफा वो देने आह्ले दसना माड़ा कम्म है। तो तुसें जे वीडियो पसंद लगी ना तुस कमेंट च जरूर लिखेआ है। मिगी अपने भैन भरां ने हौसले अफजाई की जरूरत है, हौसला अफजाई जरा देने शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। तो होर अस दुनिया पर कक्ख ना में इ'यै बस हौसला ही। तो मैं चलो अज उ'नें बनासां तो फिर दस्सां ने गैस बनाए भी है बहरहाल हून मैं चलो तुसें दस्सने न मैं बनाई छोड़ां। तो हून अस ग्राइंडर कराने तो फिर तुसें दस्सने आं ये दो ही चीज़ां न होर इसने तो इलावा कोनी। मैं ग्राइंडर करी छोड़ियै मैं बहुत बरीक नहीं कीती मैं थोड़ी जी खाली रगड़ी है तुम जरा जे बलू बरीक करने तो बरीक करी किने आई ना पर सर्दी बूँ है इत्थै मैं होर भी है मिश्री पिट्ठी है ना ये ग्राइंडर करी आंदी है। मैं जे कदै थोड़ी हुई ना तो फिर चलो ये भी नाल मिक्स करी किनसा ये भी दसी किन्होंने चलो कुड़ियां अल्लाह खैर करे तो अल्लाह राम देने आह्ले इंसान का कम्म है अपना इलाज करने न झटकी इलाज जरा चंगे होने इसलिए दवाइयां भी फ़ायदा घट्ट ही होना मैं चलो अल्लाह बेहतर करसा तो मैं व्लॉग हूँ इत्थे ख़त्म करसा। तो मैं हमारे भैन भरा की वीडियो पसंद लगसी लाइक भी करे कमेंट भी करे ठीक है फिर अल्लाह सोने वाला है।